रात को 8 बजे बाद मौसम ने मारी पलटी। खंडेला के अंदर रिमझिम बारिश हो रही है और आप देख पा रहे हैं कि लाइटिंग चमक रही है आसमान के ऊपर और तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई है। मौसम बड़ा खुशनुमा हो चुका है और ठंडा ठंडा हो चुका है। ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और बिजलियां आप देख रहे हैं आसमान पर चमकती हुई।